ये जल नीति में हम इसमें हमने गर्म पानी में सेंधा नमक और नींबू और सरसों तेल और हल्दी मिलाया है सर्दी दूर करने के लिए। और इसको हम एक नासिका से इस तरह से नीति पात्र से डालते हैं, मुंह खोल कर रखते हैं। ये धार आ जाता है। फिर हम नासिका को हम साफ कर देते हैं। फिर उसी प्रकार हम दूसरी नासिका से करते हैं। ये आ गया। सांस मुंह से ले। ये सारी हल्दी का घोल। इसके बाद जिन लोगों को अगर नासापन का अभ्यास हो तो ये अपने अंजलि में पानी लेकर, ये हल्का गुनगुना पानी लेकर नाक से पानी पीना लेके उसके बाद इस तरह से दोनों नासिका छिद्र को कपालभाति के माध्यम से, फिर उसके बाद आराम से बैठकर थोड़ी देर कपालभाति करके और इसको पूरी तरह साफ कर लेना। धन्यवाद।